तो चलिए दोस्तों, आज इस पेंसिल से एक कमाल का एक्सपेरिमेंट कर लिया जाए, जिसके लिए इस पेंसिल को कुछ इस तरीके से कट कर लेना है। तो कट कर लेने के बाद अब चलिए इसे छील कर ग्रेफाइट वाले हिस्से को बाहर निकाल लिया जाए। तो अब बैटरी से कनेक्ट इस वायर को काम में ले लेते हैं। तो वायर के एक एंड को ग्रेफाइट में कुछ इस तरीके से लगा देना है। तो अब चलिए इसे टेप की मदद से फिक्स कर दिया जाए। अब वायर के दूसरे एंड को ब्लेड में लगा देना है। तो इसका कमाल देखने से पहले अगर आप भी इंडिया से इस वीडियो को देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और जैसा कि आप सब देख सकते हैं, ये तो एक वेल्डिंग मशीन बन गया